है जानवर का आवाज निकालना है सबको। यहाँ पे बहुत तरह तरह का जानवर है, देख लीजिए। हाथी है, कुत्ता है, बिल्ली भी है, जानवर भी है, सब तरह का जानवर है। घोड़ा भी है, गधा भी है। कुत्ता का आवाज निकालिए, आपसे शुरू करते हैं। ये चूजा निकाल, बिल्ली ये लगता है चूहा है, बिल्ली है। ये ओरिजिनल बकरी। ये बकरा है, बकरा। कुत्ता है, कुत्ता। शेर को कुत्ता का खाल पड़ा है।